इमेजिन करें कि आपको पता चल जाए, यकीन आ जाए कि अल्लाह मेरे साथ है। अल्लाह अकबर। किसी से डर लगेगा, किसी का खौफ आएगा दिल में, किसी के सामने हाथ फैलाएंगे आप। अल्लाह अकबर। और फिर फरमाया, अगर तमाम दुनिया वाले तेरे अगेंस्ट खड़े हो गए, तुझे कोई नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, वो हरगिज तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकेंगे, सिर्फ उतना ही जितना मैंने तेरी तकदीर में लिख दिया हुआ। मीनिंग, हैव ट्रस्ट इन अल्लाह। अल्लाह ताला पे भरोसा रखो। और जब अल्लाह ताला पे बंदे को भरोसा होता है, देन द पर्सन सीज वंडर्स।